चलो बहुत प्यास लग गए, जल्दी इस गिलास में जूस बना लेती हूँ। अरे बाप रे, चिंकी ने जूस बना रहे, किसी तरह पीना होगा। चलो मैं नमक डाल लेता हूँ। अरे चिंकी चलो मुझे एक कोल्ड ड्रिंक दे दो। अब ग्लास में जल्दी नमक मिला लेता हूँ। अरे बिल्ला रुको, मैं क्या करता हूँ तुम्हारे साथ। चलो ये जूस मुझे नहीं पीना, तुम जल्दी पी लो। अरे बाप रे, मुझे नहीं पीना। अरे चलो पी लेती हूँ, लेकिन ये तो तीखा लग रहा है। अरे पी लो, नहीं तो पीटूंगी। अरे वहाँ देखो चिंकी, सब जूस पी लिया। अरे ये तो मुझे चूना लगा के चला गया। आगे देखने से पहले एक माँ होती है जो हर मुसीबत में लड़के अपनी सारी खुशी देती है। तो आज उस माँ को लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।